आप सभी को मेरा हाथ जोड़ के सभी को प्रणाम, नमस्कार। आज की काव्य पाठ की श्रृंखला में मैं डॉक्टर विनीता जैन आप सभी का स्वागत करती हूँ। मैं अजमेर शहर से बोल रही हूँ। अजमेर पुष्कर, यहाँ पर जगत पिता ब्रह्मा जी की नगरी, अजमेर ख्वाजा गरीब नवाज जी की नगरी, पृथ्वीराज चौहान का प्रदेश अजय मेरु, यहाँ का जितना भी बखान किया जाए वो शब्द कम ही पड़ेंगे। और अरावली की पहाड़ियों से घिरा हुआ ये सुंदर शहर अपने आप में इतनी खूबसूरती अपने आप में समेटे हुए है कि यहाँ का प्राकृतिक सौंदर्य आपका मन मोह लेता है। और जो भी यहाँ पर रहने के लिए आता है वो यहीं का होके रह जाता है। यहाँ पे एक तरीके का जो मैग्नेटिज्म है या चार्म है वो इस छोटे से प्यारे से शहर में भरपूर प्यार है यहाँ के लोगों में, और इसीलिए अजमेर मुझे भी बहुत प्रिय है। तो आप सभी का मैं इस्तकबाल करती हूँ। सबसे पहले मैं आदरणीय अशोक सक्सेना जी का हार्दिक आभार व्यक्त करना चाहूंगी कि उन्होंने मुझे जन सरोकार मंच टोंक से जोड़ा और मुझे यह अवसर दिया कि मैं आप सभी से मुखातिब हो सकूं। और उन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मेरी कुछ कविताएं आपके सामने मैं प्रस्तुत कर पाऊं। तो आपका हार्दिक आभार। मैं पेशे से फिजिशियन हूँ। जयपुर में पली बड़ी हूँ, तो जयपुर मेरे मन के बहुत करीब है। लिखने पढ़ने का शौक मुझे हमेशा से ही था। कहते हैं द 3 आवर्स, रीडिंग, राइटिंग, अरिथमेटिक, ये जीवन भर आपके साथ में रहते हैं। और शब्दों का जादू कुछ ऐसा मेरे मन को भाता है कि कहीं पर भी कोई अच्छी किताब हो, कोई नॉवल हो, या फिर कोई मैगजीन हो, कोई पत्रिका हो, तो समाचार पत्रों में आलेख हो, तो उनको पढ़कर और उन उनसे जो ज्ञान तो मिलता ही है, उनसे मनोरंजन भी होता है, तो वो जो है वो हमेशा ही से ही मुझे एक बहुत मेरे मन के करीब, या एक बहुत ही मेरी एक प्रिय एक्टिविटी है कि मुझे पढ़ना हमेशा से ही बहुत पसंद है। जीवन में कभी मैं एक किताब लिख पाऊंगी ये मैंने सोचा नहीं था। हाँ, डायरी में जरूर मैं लिखती रहती थी। और सन 2018 में मेरी एक किताब कविता संग्रह, जिसमें 51 कविताएं हैं, गुंजार जिंदगी की, मैं आपको किताब दिखाती हूँ। ये है, अगर आप देख पाए तो, गुंजार जिंदगी की। इस पे जो तस्वीर है वो मेरे बेटे ने ली है। उन्हें फोटोग्राफी का बहुत शौक है। और इसमें जड़ से चेतन अवस्था का एक प्रारूप है, एक तस्वीर, इस तरीके का रिफ्लेक्शन है उसमें कि बारिश की बूंद एक फूल की पंखुड़ी पर आकर जब लटकती है तो उसमें जो उसका नीचे का जो प्रतिबिंब है घास का, तो वो बहुत ही खूबसूरत मुझे लगा, और जिसकी वजह से मैंने इस तस्वीर को इसका मुख्य पृष्ठ बनाना चाहा। गुंजार जिंदगी की, जैसा कि नाम से ही विदित है, हमारे जीवन में स्पंदन
बराबर जो वाइब्रेशन होती है, हमारी जो धड़कन है, जो मेडिकल भाषा में लबडब जिसको कहते हैं, तो वो धड़कन है, वो ही हमारा जीवन संगीत है, और यह संगीत जीवन पर्यंत हमारे साथ रहता ही है। और हमारे आसपास जितना भी प्राकृतिक सौंदर्य है, जो बिखरा हुआ है, जो कि प्रकृति ने जिससे हमें नवाजा है, ये प्राकृतिक सौंदर्य है, इसके कण कण में जो एक संगीत है, वो अगर हम कितना भी हम समेटना चाहें, वो फिर भी हमारे साथ हमेशा ही रहता है, और हमें जो खूबसूरती और सुकून और जो मन को शांति देता है, तो वो एक बहुत ही खूबसूरत सी चीज है। और प्रकृति, नेचर्स ब्यूटी जिसे कहेंगे, प्रकृति की हम जितनी भी साथ संभाल करें, हमारे लिए ही नहीं, हमारे आने वाली जनरेशंस के लिए भी, तो वो उतना ही कम है, क्योंकि ये हमेशा हमें कुछ ना कुछ देंगे ही, सौंदर्य के रूप में ही नहीं, बट हमारे साथ में, हमेशा हमारी जीवन की हर क्रिया में हमारे साथ में चलते हैं। तो प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन मुझे सुबह के वक्त, जो अर्ली मॉर्निंग या भोर का जो समय होता है, वो सबसे ज्यादा मुझे प्रभावित भी करता है, और क्योंकि हम उस वक्त बिल्कुल तरोताजा होते हैं, और अच्छे विचारों से अपने दिन की शुरुआत करते हैं, कुछ मंत्रोच्चार हैं या कुछ ध्यान है प्रभु का, या कोई मेडिटेशन है, तो ये हमेशा ही एक मन में एक स्फूर्ति भरता है। इसी को ही मैंने एक कविता में शब्दों में ढालने की कोशिश की है, वो आपके समक्ष पेश है। कविता का शीर्षक है सुप्रभात। रजनी का तिमिर हटाती भोर की झनकार सुन, अरुणोदय का उत्सव करते पंछियों का राग सुन, बाहें फैलाए खड़े तरुवर करते किरणों का आलिंगन, निशब्द उद्भव की बेला में खिलती कलियों का गुंजार सुन, सुन अनुरागी पवन का स्पर्श, बौराए भंवरों की तान सुन, बीती निशा जागा विहान, सृष्टि का मधुर मिलाप सुन, सुन जादू भरा मल्हार, प्रकृति की मादक पच्चाप सुन, रजनी का तिमिर हटाती भोर की झनकार सुन। रोज सुबह जब हम वॉक पे जाते हैं, घूमने के लिए जाते हैं, या फिर अपने बगीचे में टहलते हैं, तो उस समय जो अनुभूति होती है, उसको मैंने इस तरीके से कुछ लिखने की कोशिश की। खुशी। आज मैंने जिंदगी से बात की, हंसते लम्हों से नजरें दो चार की, उगते सूरज को सलाम किया, सर्द हवा को अपने गालों पर महसूस किया, खिलखिलाते गुलाबों को सहला भर दिया, ओस भरी धूप को अपने तलवों पर महसूस किया, जागते पंछियों का तराना सुना, झूमती पत्तियों को नाचते देखा, अधखिली कलियों को खिलते देखा, भंवरों को किलकते देखा, धरती को अंबर से मिलते देखा, प्रकृति का अद्भुत सृजन होते देखा, कभी खुल के हंसी, कभी यूं ही मुस्काई, आज मैंने जिंदगी से बात की, हंसते लम्हों से नजरें दो चार की। तो ये थी खुशी जो प्रकृति हमें देती है, और
हम फिर भी प्रकृति को सहेजने की कोशिश नहीं करते। पेड़ों को कटते हुए देखकर हमें ये एहसास नहीं होता कि जो चिड़िया वहां पे अपना घर बनाती है उसके रहने की जगह हम ले देते हैं। तो ये हमें जरूरी है ये समझना। मैं ये समझती हूँ कि हमारे बच्चों को भी हमें ये सिखाना चाहिए कि वो ये समझें कि कितना जरूरी है प्रकृति को सहेजना और प्रकृति को संभालना। मेरी अगली कविता का शीर्षक है लेना देना। देखिए, लेन देन की आदान प्रदान क्या हो रहा है यहाँ पे। रंग हाथों पर लगे तो अपनी रंगत छोड़ जाते, रंग हाथों पर लगे तो अपनी रंगत छोड़ जाते, फूल हाथों में अपनी महक सुहानी छोड़ जाते, रचती मेहंदी हथेलियों को सुर्ख रंगत दे जाती है, कण पराग ले उड़ी पवन, कण पराग ले उड़ी पवन मधुप मकरंद बना जाती है, तितली भंवरे बैठ फूल पर फूल नए खिला जाते हैं, धूप जहां जहां छनती है जीव को जीवन दे जाती है, घिर आए घनघोर घटा जब, घिर आए घनघोर घटा जब अंबर अमृत है बरसाता, अवनी का आंचल धुल जाता, कोना कोना है खिल जाता, हर्षाई वसुंधरा पर हरितिमा की गागर छलके, सौंधी सौंधी सी सुरभि से भीगी भीगी माटी महके, नभ धरा नीर रवि पशु पक्षी, नभ धरा नीर रवि पशु पक्षी पवन कीट और पेड़ पौधे कितना कुछ है हमको देते। हम ईश्वर की सर्वोत्तम रचना, क्या दिया हमने जग को यह सोचे। ये था लेना देना। अब आ जाते हैं हम, अभी हमने 16 तारीख को बसंत पंचमी का त्योहार मनाया। तो माँ वीणा पाणी के चरणों में नमन कर मैं बसंत के आगमन पे एक कविता प्रस्तुत करती हूँ। गुनगुनी सी धूप में चमक रही तुहिन है, सूर्य मुख से दमक रहे फुलवारी उपवन है, अनुपम छटा निहारे ए पलक सुमन है, आया बसंत सखी छाया बसंत है, खिल रहे अनेक रंग, खिल रहे अनेक रंग गुंचे मगन है, आया बसंत सखी छाया बसंत है, घूंघट को खोलती कोंपले कमसिन है, घूंघट को खोलती कोंपले कमसिन है, आया बसंत सखी छाया बसंत है, झूम झूम झूमता झूम झूम झूमता झूम झूम झूमता लहका पवन है, आया बसंत सखी छाया बसंत है, मंद मंद गंध से महका अनंत है, मंद मंद गंध से महका अनंत है, आया बसंत सखी छाया बसंत है, पंछियों की तान से चहका गुलशन है, पंछियों की तान से चहका गुलशन है, आया बसंत सखी छाया बसंत है। सब और पक्षियों की चहचहाट सुनाई देती है, कोयल की कूक सुनाई देती है, अनेक रंग खिलते दिखाई देते हैं। तो बसंत का आगमन शरद के बीतते बीतते होता है, शीत शरद बीत रहा आता फागुन है, आया बसंत सखी छाया बसंत है, कोयल की कूक से अंगना बसंत है, उमंग है तरंग है मन में बसंत है, संवारने वसुंधरा को आया बसंत है, आया बसंत सखी आया बसंत है, गूंजत शहनाई है बाजत मृदंग है,
चहका बसंत सखी, महका बसंत है, लहका बसंत सखी, बहका बसंत है, आया बसंत सखी, छाया बसंत है। तो ये था बसंत। अब इस कविता का शीर्षक है विरासत। सदियों से यही बातें कही गई हैं, सदियों से यही बातें कही गई हैं, आपसी समझाइश भी इन्हीं बातों की रखी गई है। इंसान का वजूद भी इन्हीं के दम पर है, हमारे होने से ये नहीं, इनके होने से हम हैं। जल ही तो जीवन है, तू इसे न लुटा, ये हवा पाक है, न इसे जहरीली बना, ये मिट्टी जीवनदायी है, तो इसको साफ रख, इसमें खिलते हैं सब्ज बाग, फल फूल और दरख्त, जो ये हैं तभी तो बहार है, जो ये हैं तभी तो जिंदगी गुलजार है। यहाँ एक से एक जंतु, कीट और पशु पक्षी हैं, अनेकों नायाब किस्में हैं, तू जीने दे उन्हें, उनसे ही तो ये दुनिया खूबसूरत है। ये पहाड़, ये जंगल, ये दरिया, ये समंदर, हमें ये तोहफे विरासत में मिले। ये पहाड़, ये जंगल, ये दरिया, ये समंदर, हमें यह तोहफे विरासत में मिले। संभाल करें इनकी, संभाल करें इनकी आने वाली नस्लों के लिए, उनके लिए भी छोड़ जाएं ये अनमोल खजाने, जो बनाने से न बनेंगे, बस सहेजने होंगे। तो ये थी विरासत, जिसे हमें सहेजना भी है और आने वाली पीढ़ियों के लिए संभालना भी है, ताकि वो भी इस चीज को, इस प्रकृति के नैसर्गिक सौंदर्य को उसी प्रकार उसका लाभ भी ले सके और खुशनुमा पल बिता सके प्रकृति के साथ, जैसे कि हमने बिताए हैं। तो ये थी विरासत। अब मैं आपसे जी, तो कविता, कविता को परिभाषित करने की, या कविता कब बनती है, कहते हैं बिरह से निकली होगी पहली कविता, या पहला कवि जो होगा उसने बिरह या जो विरह वेदना सही होगी, तभी उन्होंने कविता लिखी होगी। कविता के लिए शायद संवेदना सबसे ज्यादा जरूरी है, क्योंकि हम खुश हों तो भी हम कविता लिख देते हैं, और अगर हम दुखी हों, परेशान हों, आहत हों, तो भी शब्द कविता के रूप में पन्नों पर निकल पड़ते हैं। तो खिलती धूप में गुनगुनाती है कविता, मन के भावों को गूंधती है कविता। खिलती धूप में गुनगुनाती है कविता, मन के भावों को गूंधती है कविता, अपने समय को बांचती है कविता, मन में अलख जगाती है कविता। जब शब्दों में छंद चमकते हों, आंगन में धूप दमकती हो, जब शब्दों में छंद चमकते हों, आंगन में धूप दमकती हो, बारिश की बूंदें झड़ती हों और सूरज चांद चमकते हो, जब तारे टिमटिम करते हों, पुरवैया मध्यम बहती हो, द्वारे पे फूल बरसते हों, रंगों से देहरी सजती हो, अपनों के घर आ जाने की खुशियां चेहरे पे खिलती हों, जब निर्झर आंसू बहते हों, सुख दुख के भाव छलकते हों, तब पल पल खिलती है कविता, तब कल कल बहती है कविता, तब झरझर झरती है कविता,
तब हर सुन सजती है कविता, तब धूप में बदली सी बरसती है कविता, तब रात में जुगनू सी दमकती है कविता, तब दूज के चांद सी चमकती है कविता, तब खिलती बगिया सी महकती है कविता। तो ये मेरी एक कोशिश कि कविता की जो इंस्पिरेशन है वो कब कब और कैसे कैसे और किन मायनों में और दिन भर में कभी भी क्यों एक प्रयास होता है कि कुछ अच्छा लिखें, कुछ अच्छा सुने, कुछ अच्छा पढ़ें। तो कुछ सुनेंगे, कुछ पढ़ेंगे, उसको गुनेंगे, तभी कुछ अच्छा लिख पाएंगे। तो कविता मेरे हिसाब से कविता के मेरे लिए ये मायने हैं। जब खिलती बगिया सी महकती है कविता, खिलती धूप में गुनगुनाती है कविता। मेरी अगली कविता का शीर्षक है वक्त। वक्त के बारे में सभी ने ही बहुत कुछ कहा है। एक कोशिश छोटी सी। वक्त क्या है? जैसे बुलबुला पानी का, जैसे जर्रा रेत का, वक्त रोके ना रुका है। वक्त अब है, अब नहीं। वक्त से है चांद सूरज, वक्त से रोशन जमाना। वक्त की सारी कहानी, वक्त का सारा फसाना। वक्त से है चांद सूरज, वक्त से रोशन जमाना। वक्त की सारी कहानी, वक्त का सारा फसाना। वक्त से आबाद गुलशन, वक्त से आबाद गुलशन, वक्त से सहरा बने हैं। कल तलक महफूज थे जो, कल तलक महफूज थे जो, आज वीराने बने हैं। वक्त के ना पाओ नेवर घुंगरू, वक्त के ना पाओ नेवर, वक्त चलता बे आवाज। आज है जो कल न होगा, कोई करे कितनी फरियाद। आज अभी जो चल रहा है, आज अभी जो चल रहा है यही बस पल सुहाना। जी सको तो इसको जी लो, लौट कर फिर यह न आना। वक्त नदिया की है धारा, वक्त बहता एक समंदर। वक्त की जद में सभी हैं, वक्त ही तो है सिकंदर। वक्त की जद में सभी हैं, वक्त ही तो है सिकंदर। तो ये था वक्त। हमें जितनी भी रहमतें नवाजी गई हैं उनकी हम गिनती तो नहीं कर सकते, लेकिन बार बार बारंबार उस ऊपर वाले का, उस खुदा का, उस ईश्वर का हम शुक्रिया अदा कर सकते हैं। तो सुनिएगा शुक्राना रहमतों का। तेरी ही धनक है, तेरी ही गमक है, तेरी रोशनी है, तेरी ही चमक है। तेरी ही धनक है, तेरी ही गमक है, तेरी रोशनी है, तेरी ही चमक है। तेरा ही करम है, तेरा ही रहम है, तेरे नूर ही से है रोशन फिजाएं। ये रंगों महफिल परिंदों के नगमे, ये रात और दिन का यूं आना जाना, ये चंदा ये तारे ये दरिया ये पर्वत, ये फूल झूमते से नदी का तराना। ये चंदा ये तारे ये दरिया ये पर्वत, ये फूल झूमते से नदी का तराना। मुमकिन तुझी से तेरी बानगी है, तेरे नूर ही से है रोशन फिजाएं। ये ठंडी हवाएं बूंदों की लड़ियां, खुशगवार मौसम अब्रो मेहरबान।
ये ठंडी हवाएं, बूंदों की लड़ियां, खुशगवार मौसम, अबरों मेहरबां, कुंदन सी फसलों में तेरी महक है, कुंदन सी फसलों में तेरी महक है, मुकम्मल गजल है ये कायनात तेरी, ये कलाम तेरा, तेरी आयतें हैं, तेरे नूर ही से है रोशन फिजाएं, मेरे हौसलों में है जिक्र तेरा, मेरे हौसलों में है जिक्र तेरा, मेरे बाजुओं में है हिम्मत तेरी, मेरे हौसलों में है जिक्र तेरा, मेरे बाजुओं में हिम्मत है तेरी, मेरी रूह में है तेरी रवानी, मेरी रूह में है तेरी रवानी, तेरी आरजू है तेरी बंदगी है, तेरा ही करम है तेरा ही रहम है, तेरे नूर ही से है रोशन फिजाएं, तेरे नूर ही से है रोशन फिजाएं। बार बार हर बार मन से यही बात निकलती है, शुक्राना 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 इन रहमतों का जिनसे हमें नवाजा गया है। आज मैं आपसे मुखातिब हूं, ये भी रहमत है। कह नहीं सकते कहाँ से कहाँ कैसे धागे मिल जाते हैं, और पर आप सबके सम्मुख मैं कुछ प्रस्तुत कर पा रही हूं, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रगुजार हूं। तो ये था शुक्राना रहमतों का। चूंकि मैं राजस्थान से हूं, वीरों की धरती, तो एक रचना मैंने मारवाड़ी में लिखने की कोशिश की है। मेरे ख्याल से बहुत आसानी से समझ आ जाएगी, मारवाड़ी बिल्कुल आसान भाषा है, बड़ी प्यारी बड़ी मीठी भाषा है। तो मैं शुरू करती हूँ। महारो प्यारो राजस्थान, थारो करूं मैं बखान, करूं करूं गुणगान, मारो प्यारो राजस्थान, आली जा मारो प्यारो राजस्थान हो। हे रंग बिरंगो पेचो सर पर धोती शानदार, सोनी जूती पैर पगा में दे मुछा परताव, छेल छबीलो रोबीलो मारवाड़ी मोटी यार, रंगीलो मारो प्यारो राजस्थान, आली जा मारो प्यारो राजस्थान हो। छापे छीटरो घाघरो तारा गोटारी चुंदड़ी, पैन पाजे बोड़ रखड़ी बंधन चाले नार, नखराड़ो मारो प्यारो राजस्थान, आली जा मारो प्यारो राजस्थान हो। घेवर फीणी और लापसी पीवो भर भर राब, बाटी चूरमा छाछ संग दोना में लियो दाल, कड़ी खीचड़ो जीम लियो थे थाली में घी घा, जठे बिजावो जीमो साकी होवे मनुहार, मिर्ची बड़ा कचौड़ी लस्सी ही साछे पकवान, रसी लो मारो प्यारो राजस्थान, आली जा मारो प्यारो राजस्थान हो। भात भात री बोली है अठ भात भात रा प्रांत, मारवाड़ में वाड़ हरोती और छे में वात, बागड़ ढूंढाड़ शिखावटी रिसेरी अपनी शान, गर्वी लो मारो प्यारो राजस्थान, आली जा मारो प्यारो राजस्थान हो। गोरा बादल राणा सांगा पृथ्वी राज चौहान, हाड़ा रानी पन्ना धाए पद्मिनी और प्रताप, कुलरी खातर देशरी खातर कीन्यो छावर जान, शूर वीरारी धरती है या ई की यही पहचान, बलिदानी मारो प्यारो राजस्थान, आली जा मारो प्यारो राजस्थान हो। थारो करूं मैं बखान, करूं करूं गुणगान, मारो
प्यारो राजस्थान आली जा मारो, प्यारो राजस्थान हो। तो ये था हमारा प्यारा राजस्थान, एक कविता जो अभी कुछ समय पहले ही लिखी थी, क्योंकि हम कोविड के टाइम पे हैं। और कई बार ऐसा होता है कि हमें ऐसा लगता है चारों तरफ से अंधेरे से घिर गए हैं, और कहीं कोई खुशी नहीं महसूस होती। तो तब ये लिखी गई थी, यकीन। आज कहीं कुछ कमी सी है, आज कहीं कुछ कमी सी है, शाखों पर कलियां कुछ सहमी सी हैं, हवा के थपेड़ों से जूझती परछाई है, जिंदगी कुछ बुझी बुझी सी है, स्याह रास्तों पर रोशनी की तलाश है, बेचैन दिल को बस सुकून की आस है बेबसी का आलम पर, है बेबसी का आलम पर, घिर घिर आते हैं अंधेरे, मगर इतना तो विश्वास है कल भोर की रश्मियां फिर से जगमगाएंगी, उसकी रहमतों की बारिश में कोशिशें मेरी रंग लाएंगी, फूलों की खुशबू कच्ची मिट्टी को महकाएगी, फूलों की खुशबू कच्ची मिट्टी को महकाएगी, छोड़ चले हैं जर्द पत्ते आज शाखों का साथ, छोड़ चले हैं जर्द पत्ते आज शाखों का साथ, पर देखना मुंडेरों पर कल फिर झांकेंगी उम्मीदें, मुंडेरों पर कल फिर झांकेंगी उम्मीदें, सूखी शाखें कोपलों से फिर हरियाएंगी, आज क्यों ऊंची लहरों में नाव डगमगाने लगी, आज क्यों ऊंची लहरों में नाव डगमगाने लगी, आज क्यों इस कदर मायूसी छाने लगी, तेरी पतवार तो उसी के ही हाथ है, यह बात तू कभी भूलना नहीं, जिंदगी के रास्ते सभी सीधे तो नहीं, यह भी एक मोड़ है, जिंदगी के रास्ते सभी सीधे तो नहीं, यह भी एक मोड़ है, मान लेना यही, थोड़ा दम लेना है पर थमना नहीं, थोड़ा दम लेना है पर थमना नहीं, रुकी रुकी सी जिंदगी पटरी पर फिर आ जाएगी, रुकी रुकी सी जिंदगी पटरी पर फिर आ जाएगी, के साज फिर सजेंगे, के दिल फिर झूमेंगे, के कदम फिर थिरकेंगे, वादियां अपने नगमों से फिर खिलखिलाएंगी, वादियां अपने नगमों से फिर खिलखिलाएंगी, हिना उम्मीदों की देखना रंग लाएगी, रोशनी दियों की फिर से झिलमिलाएगी, रोशनी दियों की फिर से झिलमिलाएगी, इतना तो विश्वास है, हाँ इतना तो विश्वास है। तो जब भी हम जिंदगी से मायूस हों तो हमें ये मान लेना चाहिए, और अपने आप में इस भावना को कभी भी इसका साथ नहीं छोड़ना चाहिए कि रात हुई है तो रात की सुबह भी होगी और एक नया सवेरा हमारे लिए आगे इंतजार कर रहा होगा। जैसा कि गुंजार में एक कविता कि जो खूबसूरती है तो हर दिन नया सवेरा, और हर दिन हमें फिर वापस 24 घंटे मिलते हैं कुछ नया करने को, और अगर हम बराबर कुछ ना कुछ करते रहें तो निश्चय ही जो हमने सोच रखा है या हमारे कोई स्वप्न है तो जरूर वो मुकम्मल होंगे ही। एक नया सवेरा, एक नया सवेरा, एक नया आगाज है, एक नया सवेरा, एक नया आगाज है, उड़ते परिंदों के पंखों की परवाज है,
दूर हो मंजिल, राह दुश्वार हो, दिल में हौसला लिए उड़ते चलें। दूर हो मंजिल, राह दुश्वार हो, दिल में हौसला लिए उड़ते चलें। नए सफर, नई राहों, नए मौकों को चुने। नए सफर, नई राहों, नए मौकों को चुने। आओ इस नए वर्ष में कुछ नया करें, आओ इस नए वर्ष में कुछ नया करें। तो ये था एक नया सवेरा। ये गुंजार की इस पुस्तक की पहली कविता है और इसमें ऐसी ही प्रकृति से संबंधित कुछ रोजमर्रा का जो भी हम देखते हैं अपने आसपास वो ऑब्जर्वेशन के बेसिस पे कुछ थोड़ा बहुत लिखा है, कोशिश की है। अगर आप खरीदें अमेजोन से तो आपको मिल जाएगी, और आप मुझे ईमेल के जरिए जरूर बता सकते हैं कि आपको कैसी लगी। तो कभी कभी जब मन मायूस हो उठता है या मन में खुशी की दरकार होती है तो फिर कैसे शब्द आते हैं। चलो आज फिर से मुस्कुराएं, दुखते मन पर मरहम लगाएं। चलो आज फिर से मुस्कुराएं, दुखते मन पर मरहम लगाएं। पहुंच लें पलकों में मचलते आंसुओं को। चलो आज फिर से मुस्कुराएं। छुपी बैठी है जो कहीं दिल के अंधेरे कोने में, ढूंढ लाएं आज फिर से उस हंसी को। छुपी बैठी है जो कहीं दिल के अंधेरे कोने में, ढूंढ लाएं आज फिर से उस हंसी को। गम से बेहतर है खुशी, फिर क्यों ना वो हंसी थोड़ी सी चेहरे पर ले आए। चलो आज फिर से मुस्कुराएं, देखकर तुम्हारे चेहरे की लाली, देखकर तुम्हारे चेहरे की लाली मन मेरा भी खिलखिलाए। आओ आपस में बांट लें थोड़ी खुशी, चलो एक गीत गुनगुनाएं। चलो आज फिर से मुस्कुराएं, चलो आज फिर से मुस्कुराएं। तो ये थी मुस्कुराने की एक मुस्कुराहट बांटने की कोशिश। हम सबके लिए बचपन का समय शायद सबसे प्रिय समय होगा, मेरे लिए तो है। तो उसमें कुछ लिखा है जो कि आजकल हमें देखने को तो नहीं मिलता और हमारे बच्चे भी ये सब नहीं करते हैं। याद आता है मुझे वो मेरा बचपन, याद आता है मुझे वो मेरा बचपन, वो गर्मी की छुट्टियां, वो नानी का घर, वो आम की बगीची, वो कैरियां तोड़ना, वो संग के साथी, वो मस्ती के दिन, भरी दोपहरी में वो चढ़ना हमारा, भरी दोपहरी में वो चढ़ना हमारा शहतूत के पेड़ पर, इकट्ठे करना झोली भर मीठे रसीले शहतूत, पेड़ों की छांव में मिट्टी के घरौंदे बनाना, वो मास्टर जी की दुकान पर कॉमिक्स पढ़ना, तब 5 या 10 पैसे में हमें घर ले जाने को मिल जाती थी किताबें, और जिस दिन पैसे नहीं होते थे तो मास्टर जी की दुकान पे बैठकर पढ़ सकते थे। दोपहर कब निकल जाती थी पता ही नहीं चलता था। वो मास्टर जी की दुकान पर कॉमिक्स पढ़ना, वो गुड़िया की शादी, वो गुड्डे खिलाना, वो छुपन छुपाई, वो पकड़म पकड़ाई, वो सावन की फुहारें, वो मिट्टी की सौंधी महक, वो मेहंदी की खुशबू बसी है मेरे जहन में। आज देखती हूँ जब बच्चों को अपने, तो खो जाती हूँ अपने बचपन की यादों में, जो हौले से दे जाती है दस्तक, जिन्हें संजोए है मेरा मन। काश वो दिन मेरे बचपन के लौट आते, लिए अपने संग फुर्सत के पलछिन। तो ये थे बचपन के दिन। अब एक मेरे ख्याल समय थोड़ा सा ही है तो मैं एक गीत गुनगुना देती हूँ। दिल और जान है अपना दिल है अपनी जान,
जान से प्यारा हिंदुस्तान, यही है नाम यही पहचान है अपना प्यारा हिंदुस्तान। नसीबों से मिली ये जमीन, इसी माटी पे हो कुर्बान, यही है नाम यही पहचान है अपना प्यारा हिंदुस्तान है अपनी जान। यहाँ गंगा यहाँ यमुना, यहाँ क्षिप्रा यहाँ कृष्णा, यही काशी यही संगम, यहाँ जामा है चारों धाम। यहाँ ब्रह्मा यहाँ ख्वाजा, यहीं साईं यहाँ गिरजा, यहाँ महावीर यहीं गौतम, यहाँ गुरुद्वारों की है शान, है अपना दिल है अपनी जान, जान से प्यारा हिंदुस्तान, यही है नाम यही पहचान है सबसे न्यारा हिंदुस्तान है अपनी जान। यहाँ साहिर यहाँ जाकिर, यहाँ गालिब यहाँ रहमान, यहाँ बच्चन और नागार्जुन, यहाँ मीरा यहाँ रस खान। रफी के गीत शाहरुख की प्रीत, अमित सामीर सचिन की जीत, यही गुनगुन यही रुनझुन यही सरगम यही धड़कन है अपना दिल है अपनी जान, जान से प्यारा हिंदुस्तान, यही है नाम यही पहचान है प्यारा प्यारा हिंदुस्तान है अपनी जान। अंतिम पंक्ति, खेतों में किसान है अपनी शान, सरहद पर जवान को अपना सलाम, नहीं तेरा नहीं मेरा मोहब्बत का है ये पैगाम, हम ही से था हम ही से है ये अपना प्यारा हिंदुस्तान। नसीबों से मिली ये जमीन, इसी माटी पे हो कुर्बान, यही है नाम यही पहचान है अपना प्यारा हिंदुस्तान है अपना दिल है अपनी जान, जान से प्यारा हिंदुस्तान है अपना दिल है अपनी जान, जान से प्यारा हिंदुस्तान यही है नाम यही पहचान है प्यारा प्यारा हिंदुस्तान है अपना दिल है अपनी जान, जान से प्यारा हिंदुस्तान है अपनी जान। तो ये थी आज की आखिरी पेशकश, तो आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। एक बात मैं जरूर कहना चाहूंगी, क्योंकि पब्लिक प्लेटफॉर्म है तो कोविड अभी कहीं गया नहीं है, और हमें मास्क लगाना जरूरी है। आजकल देखा जा रहा है कि वापस केसेस राइज हो रहे हैं, बढ़ रहे हैं, तो हम मास्क लगाना ना भूलें, सैनिटाइज करते रहें और अपना सोशल डिस्टेंस मेंटेन करते रहें। तो इसी में ही हम सब की भलाई भी है, और आप सब खुश रहें स्वस्थ रहें, और शुभ रात्रि। बहुत बहुत शुक्रिया जन सरोकार मंच का भी, अशोक सक्सेना जी का भी, और आप सभी सुनने वालों का भी। नमस्कार।